क्या आपको रात में जोर जोर से खर्राटे आते हैं और बार बार नींद टूट जाती है? दिस कंडीशन इज कॉल्ड स्लीप एपनिया। जब नींद में सांस बार बार रुकती है तो बॉडी को ऑक्सीजन कम मिलती है। इससे ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है और हार्ट पर एक्स्ट्रा स्ट्रेस पड़ता है। रिसर्च बताती है कि अनट्रीटेड स्लीप एपनिया से हार्ट डिजीज, हाई बीपी और इवन स्ट्रोक का रिस्क बढ़ जाता है। अगर आपको या आपके अपने को जोर से खर्राटे, रात में सांस रुकने जैसा लगे या दिन में बहुत ज्यादा थकान हो, इसे नजरअंदाज न करें। डायग्नोसिस और ट्रीटमेंट से न सिर्फ नींद सुधरती है बल्कि दिल की सेहत भी सुरक्षित रहती है।